हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? सब लोग देख रहे हैं कि इधर में एक पातल बना रहा हो रहा है। ये हमारा जो जिस्म का ड्राइवर है, ये तो एकदम पूरा एकदम पागल हो गया। उसको मालिक ने बोला था कि इधर में एक पादर बनाना है, और देखिए कितना एज कितना कितना ज़्यादा इधर खड़ा है। इधर में वो पातल बनाने में ले आ गया। देख सकते हैं आप लोग ऐसा। देख सकते हैं आप लोग। इधर में जब पातल बनने के बाद बनने के बाद इधर में आके करना पड़ेगा लेबर।